रामपुर के घने जंगल के बीचों बीच सिम्बा नाम का एक शक्तिशाली शेर रहता था। वो खुद को जंगल का निर्विवाद राजा समझता था और अपने से छोटे सभी जीवों को तुच्छ दृष्टि से देखता था। एक दिन दोपहरी में शिकार के बाद थककर सिम्बा एक घने बरगद के पेड़ की छाया में गहरी नींद में सो रहा था। उसी समय छोटू चूहा अपने दोस्तों के साथ खेलते खेलते अनजाने में सिम्बा की पीठ पर चढ़ गया। उसे लगा कि ये कोई भूरे रंग की पहाड़ी है। जैसे ही छोटू उसकी गर्दन के पास पहुंचा, सिम्बा की नींद खुल गई। अपनी नींद में खलल पड़ने से वो गुस्से से आग बबूला हो गया और एक ही झपटे में उसने छोटू को अपने विशाल पंजे में दबोच लिया। सिम्बा क्रोध से दहाड़ते हुए कहा, दुष्ट चूहे, तेरी इतनी हिम्मत कि तूने जंगल के राजा की नींद में बाधा डाली। तेरी इस गुस्ताखी की सजा मौत है। मैं तुझे अभी खा जाऊंगा। छोटू डर के मारे कांपने लगा। उसकी सांसें अटक गईं, पर उसने हिम्मत नहीं हारी। छोटू चूहा पतली और कांपती हुई आवाज में बोला, हे वन का राजा, मुझे क्षमा कर दें। मुझसे भूल हो गई। मैं तो बस एक छोटा सा जीव हूँ। मुझे खाकर आपकी भूख भी नहीं मिटेगी। कृपया मुझे जाने दें। क्या पता भविष्य में मैं कभी आपके काम आ सकूं। ये सुनकर सिम्बा जोर से हंसा। उसकी हंसी की गूंज पूरे जंगल में फैल गई। सिम्बा चूहे का मजाक उड़ाते हुए कहा, तू इतना सा होकर मेरी मदद करेगा? जा, मैंने तुझे जीवन दान दिया। भाग जा मेरी नजरों से दूर। छोटू ने जल्दी से धन्यवाद कहा और अपनी जान बचाकर भाग गया। कुछ हफ्तों बाद एक दिन सिम्बा जंगल में घूम रहा था। अचानक शिकारियों द्वारा बिछाए गए एक मजबूत जाल में सिम्बा पूरी तरह फंस गया। उसने निकलने की बहुत कोशिश की, लेकिन जितना वो छटपटाता, जाल उतना ही कसता जाता। लाचारी और गुस्से में वो जोर जोर से दहाड़ने लगा। उसकी दर्द भरी दहाड़ पास ही के बिल में बैठे छोटू चूहे ने सुनी। उसने आवाज पहचान ली और बिना डरे उस ओर भागा। वहां पहुंचकर उसने देखा कि जंगल का राजा जाल में फंसा है। छोटू चूहे ने सिम्बा से कहा, महाराज, आप चिंता न करें, मैं आ गया हूं। ये कहकर छोटू ने बिना समय गंवाए अपने पैने दांतों से तेजी से जाल की रस्सियों को काटना शुरू कर दिया। कुछ ही देर की मेहनत के बाद उसने जाल काट दिया और सिम्बा आजाद हो गया। आजाद होकर सिंह ने शर्मिंदगी और कृतज्ञता से छोटू की ओर देखा। सिम्बा विनम्रता से कहा, छोटे दोस्त, मुझे माफ कर देना। मैंने उस दिन तुम्हारा मजाक उड़ाया था, लेकिन आज तुमने मेरी जान बचाकर मेरी आंखें खोल दी हैं। आज मुझे समझ आया कि कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता। समय आने पर हर कोई महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। मैं तुम्हारा ये उपकार जीवन भर नहीं भूलूंगा। उस दिन से सिम्बा और छोटू चूहा अच्छे दोस्त बन गए।